दूध तुम्हें लेने आया हूँ। मैं यमदूत तुम्हें लेने आया हूँ। नहीं जी, हम घर पे रहेंगे, कर्तव्य का पालन करेंगे। अपने अपने प्यारे दी रक्षा करेंगे जी, अपने घर च रहेंगे जी, कानून नू मन्नांगे जी। चलो बैठो नाल, आओ बैठो यार, इकट्ठे करो ना, तू भी आया, तू भी आया, पंजाब दे विच बेशक सरकार वालों 3 मई तक जिहड़ा करफ्यू वधा दिता गया ताकि लोग किते ना किते जिहड़ा करोना दे प्रभाव तो जिहड़ा उन्हां नूं बचाया जा सके, पर इस दे बावजूद लोग नहीं समझ रहे। अज थाणा फेस एक पुलिस वालों अपने अलग तरीके नाल जिहड़ा लोगों नूं समझाउण दा यतन किया गया कि सड़कां ते जिहड़े जमदूत फिरदे ने इह सानूं लैण लई आए ने, तुसीं घरां च बैठो, जेकर तुसीं इस तरह आएंगे हो तां तुहाडा हाल यही होगा कि असी सोनू लेके जावांगे। मकसद यह है कि लोगों नू जागरूक करना, क्योंकि रोजाना ही पुलिस वालों नाके लाए जाते हैं, चलान कट्टे जाते हैं, समझाए जाते हैं। सड़क तुसी देख भी सकते हो कि कुछ जिहड़े लोग ने इत्थे बैठे ने, तो इन्हां नू जिहड़ा इत्थे हर बार पुलिस वालों कोई ना कोई डंड दे के इन्हां नू जूर छड्ड दिता जाता, कईआं ते जिहड़ी FIR भी की जाती है, पर इस दे बावजूद लोग ने जिहड़े वो नहीं समझते। मकसद यह है कि लोगों नू इस बीमारी के महामारी के प्रभाव तो जिहड़ा बचाना है, पर हुण लोगों नू जिहड़ा इस तरह जिहड़े ढीठ किस्म के लोग ने उन्हां नू किवें काबू करना, इस नू लैके हुण पुलिस वल्लों एक अलग जिहड़ी मुहिम शुरू की आ तां कि घट्टो घट्ट जिहड़ा हुण लोगों नू जिहड़ा जागरूक किया जाए, घर जिहड़ा बंद किया जा सके, क्योंकि लोग घर च रहेंगे सेफ रहेंगे, जेकर नहीं रहेंगे तां लोगों नू जिहड़ा जमदूत अपने नाल लै जाणगे। साडे नाल थाणा फेस एक SHO ने मनफूल जी, मनफूल जी लोग लगातार तुसीं जागरूक करदे हो, चलान भी कटे फिर भी हो रही ने, अज अलग तरीके नाल जिहड़ा तुसीं जागरूक कर रहे हो, की मकसद की? ਹਾਂਜੀ, ਅਸੀਂ ਰੋਜ਼ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਸਾਡੇ ਤਕਰੀਬਨ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਨਾਕੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਆ, ਨਾਕੇ ਵੀ ਲੱਗੇ, ਫਿਰ ਵੀ ਕੋਈ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਬੰਦੇ ਪਬਲਿਕ ਜਿਹੜੇ ਆ ਵੀ ਬਾਹਰ ਕਰਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਅੱਜ ਮਨਜੂਤ ਜੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਆਏ ਆ, ਅਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਵੀ ਜੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਬਚਣਾ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਰਹੋ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਵਾਸਤੇ। ਕਈ ਵਾਰ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਵਿਅਕਤੀ, ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਲੋਕ ਸਾਰੇ ਸਮਝਦਾਰ ਆ, ਕਈ ਵਿਅਕਤੀ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਕਈ ਵਾਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਉਂਦੇ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਮਝਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਭਲੇ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਵੀ ਪੁਲਿਸ ਤੁਹਾਡੀ ਰੱਖਿਆ ਵਾਸਤੇ ਇਹ ਮਤਲਬ ਥਾਂ ਥਾਂ 'ਤੇ ਨਾਕੇ ਲਾ ਰਹੀ ਹੈ ਵੀ ਆਪਣੇ ਕੋਈ ਜਾਨਾਂ ਦਾ ਮਾਲੀ ਜਾਨਾਂ ਨੁਕਸਾਨ ਨਾ ਹੋ ਸਕੇ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਸਮਝਿਆ ਵੀ ਇਸ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਨਾਲ ਥੋੜ੍ਹੀ ਵੀ ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਵੀ ਸ਼ਰਮ ਵੀ ਆਊਗੀ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਵੀ ਜਮਦੂਤ ਸਾਨੂੰ। ਥਾਣਾ ਫੇਸ ਇੱਕ ਦਾ SHO ਮਨਫੂਲ ਸਿੰਘ ਨੇ ਸਪਸ਼ਟ ਕੀਤਾ, ਮਕਸਦ ਇਹ ਆ ਵੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਾਗਰੂਕ ਕਰਨਾ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜਮਦੂਤ ਜੀ, ਜਮਦੂਤ ਜੀ ਕਿਉਂ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਹੋ, ਤਾਂ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪਈ ਆ? ਲੋਕ ਇਸ ਵਾਇਰਸ ਦਾ ਪਾਲਣ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਆ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਜੀ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਆਏ ਹਾਂ ਜੀ। ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹੋ ਜੀ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹੋ ਜੀ, ਕੋਈ ਬਾਹਰ ਨਾ ਆਵੇ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਅਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਊਂਗੇ ਜੀ। ਬਿਲਕੁਲ, ਮਕਸਦ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹੀ ਆ ਕਿ ਲੋਕ ਘਰਾਂ 'ਚ ਰਹਿਣ, ਸੇਫ ਰਹਿਣ, ਪਰ ਜੇਕਰ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੇ ਤਾਂ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਕਰਫਿਊ ਆ ਜਾਂ ਲੋਕਡਾਊਨ ਆ ਉਹਦੀਆਂ ਤਰੀਕਾਂ ਵਧਾਈਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਜੇਕਰ ਲੋਕ ਘਰਾਂ 'ਚ ਬੈਠ ਗਏ ਤਾਂ 20 ਅਪ੍ਰੈਲ ਤੱਕ ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਕੋਈ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਵੀ ਮਿਲ ਸਕੇ, ਪਰ ਜੇਕਰ ਨਹੀਂ ਰੁਕਦੇ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ 3 ਮਈ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਉਡੀਕ ਕੀਤੀ ਆ ਅਤੇ 3 ਮਈ ਤੋਂ ਵੀ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਕਰਫਿਊ ਜਾਂ ਲੋਕਡਾਊਨ ਜਾ ਸਕਦਾ, ਇਸ ਲਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ ਕਿ ਘਰਾਂ 'ਚ ਰਹੋ, ਸੇਫ ਰਹੋ, ਅਤੇ ਇਸ ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਹਦਾਇਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਗਾਈਡਲਾਈਨ ਦਾ ਪਾਲਣ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਜਮਦੂਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮਿਲਣਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਕੋਈ ਇੱਕ ਨੂੰ ਨਹੀਂ, ਪੂਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਗਾਤਾਰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਚੈਨ ਇਹਦੀ ਵੱਧਦੀ ਜਾ ਰਹੀ ਆ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਆ 225 ਜਿਹੜੀ ਆ ਗਿਣਤੀ ਜਿਹੜੀ ਟੱਪ ਗਈ ਆ, ਇਸ ਲਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ ਕਿ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਰਹਿ ਕੇ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਸਹਿਯੋਗ ਦੋ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਆ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਚੈਨ ਨੂੰ ਰੋਕਿਆ ਜਾ ਸਕੇ। ਮੋਹਾਲੀ ਤੋਂ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਮਨਦੀਪ ਗੌਤਮ ਨਾਲ ਗੁਰਦੀਪ ਬੈਨੀਪਾਲ, ਡੇਲੀ ਪੋਸਟ ਪੰਜਾਬੀ। ਮੈਂ ਯਮਦੂਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈਣੇ ਆਇਆ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਯਮਦੂਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈਣੇ ਆਇਆ ਹਾਂ, ਹਮ ਘਰ ਪੇ ਰਹੇਂਗੇ, ਕਰਤਵ ਕਾ ਪਾਲਨ ਕਰੇਂਗੇ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੀ
ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਚ ਰਹਾਂਗੇ ਜੀ, ਕਾਨੂੰਨ ਨੂੰ ਬੰਨਾਂਗੇ ਜੀ। ਚਲੋ ਬੈਠੋ ਨਾਲ, ਆਹ ਬੈਠੋ ਯਾਰ, ਇਕੱਠੇ ਕਰੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਅਸੀਂ ਘਰੇ ਰਵਾਂਗੇ ਜੀ, ਤੇ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਮਾਫ਼ ਕਰੋ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਹਲੀ ਤੇ ਬੈਠਾ ਵੀ ਕਰਨਾ। मैं यमदूत तुम्हें लेने आया हूँ। नहीं नहीं नहीं, हम तेरे हम करेंगे, कब का पालन करेंगे, हमें मरना है। मैं यमदूत तुम्हें लेने आया हूँ। नहीं नहीं, कब का पालन करेंगे, हम घर में रहेंगे। मैं यमदूत तुम्हें लेने आया हूँ। नहीं जी, हम घर में रहेंगे, कब का पालन करेंगे। असि अपने ते अपने प्यारे दी रक्षा करेंगे जी, ते अपने घरां च रहांगे, अपने घरां च रहांगे जी, ते कानून नु मन्नांगे जी। चलो बैठो नाल, आओ बैठो यार, इकट्ठे करो ना, बैठो नहीं तू भी अभी आया, आया तू यार, क्या बजे आ लटको यार, पहले कटिंग कर दे, असी घरे रवांगे जी, ते हुण सानू माफ करो जी, असी हली ते बैठा नहीं करना। पंजाब दे विच बेशक सरकार वालों 3 मई तक जिहड़ा करफ्यू वधा दिता गया ताकि लोग कितने ना कितने जिहड़ा करोना के प्रभाव तो जिहड़ा उन्हां नूं बचाया जा सके, पर इस दे बावजूद लोग नहीं समझ रहे। अज थाना फेस एक पुलिस वालों अपने अलग तरीके नाल जिहड़ा लोगों नूं समझाउण दा यतन किया गया कि सड़कां ते जिहड़े जमदूत फिरदे ने ये सानूं लैण लई आए ने, तुसीं घरां च बैठो, जेकर तुसीं इस तरह आएंगे हो तां तुहाडा हाल यही होगा कि असी सोनू लेके जावांगे। मकसद यह है कि लोगों नू जागरूक करना, क्योंकि रोजाना ही पुलिस वालों नाके लाए जाते हैं, चलान कट्टे जाते हैं, समझाए जाते हैं। सड़क तुसी देख भी सकते हो कि कुछ जिहड़े लोग ने इत्थे बैठे ने, तो इन्हां नू जिहड़ा इत्थे हर बार पुलिस वालों कोई ना कोई डंड दे के इन्हां नू जूर छड्ड दिता जाता, कईआं ते जिहड़ी FIR भी की जाती है, पर इस दे बावजूद लोग ने जिहड़े वो नहीं समझते। मकसद यह है कि लोगों नू इस बीमारी के महामारी के प्रभाव तो जिहड़ा बचाना है, पर हुण लोगों जिहड़ा इस तरह जिहड़े ढीठ किस्म के लोग ने उन्हां नू किवें काबू करना, इस नू लैके हुण पुलिस वल्लों एक अलग जिहड़ी मुहिम शुरू की आ तां कि घट्टो घट्ट जिहड़ा हुण लोगों नू जिहड़ा जागरूक किया जाए, घर जो बंद किया जा सके, लोग घर च रहेंगे सेफ रहेंगे, जेकर नहीं रहेंगे तो लोगों जोड़ा जमदूत अपने नाल लै जाएंगे। साढ़े नाल थाना फेस एक SHO ने मनफूल जी, मनफूल जी लोग लगातार तुम जागरूक करते हो, चलान भी कटे फिर भी हो रही ने, अज अलग तरीके जो जागरूक कर रहे हो कि मकसद की? हाँ जी, असी रोज़ हर जगह साढ़े तकरीबन पुलिस के नाके लगे हुए हैं, नाके भी लगे, फिर भी कोई देखते हैं, कुछ बंदे पब्लिक जिहड़े है भी बाहर करते, उन्होंने अवेयरनेस करने वास्ते जमजूत जी साढ़े नाल आए हैं, तो सारे अपने कह रहे हैं भी जिहड़े भी तुम अपने घरों के रहो, मैं थोड़ा लैन वास्ते आया भी, जे मेरे तो बचना तो अपने घरों में रहो, इस करके असी अवेयरनेस वास्ते। कई बार कोई अपने होंगे कि जो व्यक्ति वैसे तो लोग सारे समझदार आ, कई व्यक्ति जो है कई बार इस तरह आते, फिर उन्होंने असं समझाने वास्ते भी थोड़े भले वास्ते असं कर रहे हैं भी पुलिस थोड़ी रक्षा वास्ते ये मतलब थां थां नाके ला रही है भी अपने कोई जाना माली जाना नुकसान ना हो सके, इस करके असी समझा भी इस अवेयरनैस ना थोड़ी भी पब्लिक नूं थोड़ी भी शर्म भी आऊगी भी इस तरह करके भी जमदूत सानू। थाना फेस एक SHO मनफूल सिंह ने स्पष्ट किया मकसद यह भी लोगों जागरूक करना। साढ़े नाल जमदूत जी क्यों तुसी अज बाहर निकले हो, तो की जरूरत पई है? लोग इस वायरस का पालन नहीं करते, इस करके जी असं बाहर आए जी। आप क्या समझा रहे लोगों को? घरां दे विच रहो जी, लोगों नूं कह रहे हैं कि अपने अपने घरां दे विच रहो जी, कोई बाहर ना आवे जी। हाँ जी, असं लैके जाऊंगे जी। बिल्कुल, मकसद इन्हों का यही है कि लोग घरां च रहन सेफ रहन, पर जेकर नहीं रहिंदे तां इस करके जिहड़ा करफ्यू आ जां लॉकडाउन आ उहदियां तरीकां बणाईआं जा रहीआं ने। जेकर लोग घरां च बैठ गए तां 20 अप्रैल तक हो सकता उन्हां नूं जिहड़ी कोई इलैक्शन भी मिल सके, पर जेकर नहीं रुकदे तां जिहड़ा तुसीं 3 मई दी जिहड़ी उड़ीक कीती आ ते 3 मई तों भी अगे जिहड़ा इह करफ्यू जां लॉकडाउन जा सकदा, इस लई जरूरी आ कि घरां च रहो सेफ रहो, ते इस जिहड़ा सरकार वल्लों हदायतां कीतीआं ने उह गाइडलाइन दा पालन कीता जावे, नहीं तां इस तरह के जिहड़े सड़कां ते जमदूत सानूं आम तौर पर मिलणगे सानूं लैके जाण नूं, जिहड़ा क्योंकि करोना वायरस कोई एक नूं नहीं पूरे सानूं लगातार जिहड़ी आ चैन इहदी वधदी जा रही आ, पंजाब दे विच भी जिहड़ी आ 200 जिहड़ी गिणती टप गई है, इसलिए जरूरी है कि अपने घरां च रह के अपना जिहड़ा सहयोग
ਦੋ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਆ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਚੈਨ ਨੂੰ ਰੋਕਿਆ ਜਾ ਸਕੇ। ਮੋਹਾਲੀ ਤੋਂ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਮਨਦੀਪ ਗੌਤਮ ਨਾਲ ਗੁਰਦੀਪ ਬੈਨੀਪਾਲ, ਡੇਲੀ ਪੋਸਟ ਪੰਜਾਬੀ। ਮੈਂ ਯਮਦੂਤ ਤੁਮੇ ਲੈਣੇ ਆਇਆ ਹੂੰ। मैं यमदूत तुम्हें लेने आया हूँ। नहीं जी, हम घर में रहेंगे, कर्तव्य का पालन करेंगे। अपने अपने प्यार करेंगे जी, अपने घर च रहेंगे जी, कदों बनेंगे जी। चलो बैठो नाल, आओ बैठो यार, इकट्ठे करो ना, पहले तो बैठो। अरे तू भी आ यार, आ जा, आया तू भी आ जा, मत बैठ यार, बजिया बजिया आ, लटको यार, पहले बैठ के लोड तोड़। ਅਸੀਂ ਘਰੇ ਰਵਾਂਗੇ ਜੀ, ਤੇ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰੋ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਨੀਚੇ ਬੈਠਣਾ ਕਰਨਾ। ਮੈਂ ਯਮਦੂਤ ਤੁਮੇ ਲੈਣੇ ਆਇਆ ਹੂੰ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ।